तो ये देखिए गाइस, ये है क्लासिक रिबॉन 350। अब हम इसमें एग्जॉस्ट का साउंड चेक करेंगे, जो हमारा शॉर्ट बॉटल मिनी पंजाब आता है कि उसका कैसा साउंड आता है इसमें। तो चलिए लगा के चेक करते हैं इसको और देखते हैं कि कैसा साउंड इसके अंदर हमें सुनने को मिलता है, लाउड आएगा या कम आएगा। जैसा भी है मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए शॉर्ट बॉटल लगा रहे हैं इसमें हम, और इसका साउंड देखिए कैसा आता है। चल भाई स्टार्ट कर। अरे चल चल